लोकेशन पे पहुंच चुके हैं और इधर का नज़ारा कुछ इस प्रकार से है। भाई साहब नज़ारा इतना खूबसूरत है ना, मैं कुछ कह नहीं सकता, इसलिए मेरे पास शब्द नहीं है। और भाई साहब यहाँ मैं चाहूँगा कि दोबारा आऊँ, ड्रोन शॉट दिखाऊँ आपको। इसके लिए चलो सब्सक्राइब कर देना। अभी चलते हैं दूसरे लोकेशन को, क्या होता है, काम होता है नहीं होता है। चलो चलते हैं अभी यार भैया, यहाँ पर बस्तर में घूमने के लिए सबसे बेस्ट जगह